अमेरिका में जब कोई गरीब दिवाली के लिए दिया बेचने आता है तो वहाँ के लोग बोलते हैं कि मैं तो सिर्फ। अरे पागल बेवकूफ लोगों, तुम्हारी स्क्रिप्ट लिखता कौन है? पहले मुझे ये बताओ ना। नहीं, पहले मुझे ये बताओ तुम्हारी स्क्रिप्ट लिखता। पहली बात तो यह है अमेरिका में दिवाली मनाई नहीं जाती। अगर दिवाली मनाई जाती है अमेरिका में तो सड़कों में दिए नहीं बेचते। और पहली बात तो ये है कि ये सड़क भी नहीं है, ये तो घर है किसी का। आता है तो वहाँ के लोग बोलते हैं कि हम मिट्टी का दिया नहीं लेते, हम सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक दिया यूज करते हैं। हाँ, इलेक्ट्रॉनिक मैं लिख के दे सकता हूँ शड्डी को, इलेक्ट्रॉनिक स्पेलिंग भी नहीं आते होंगे, पर मुझे आते हैं सब्सक्राइब के। तो कर दो, सब्सक्राइब कर दो।